the introduction of compound interest. Thereafter, we will study about the compound interest and derive the formula for compound interest. We will also study the applications of compound interest formula and difference between the simple interest and compound interest. Towards the end, we will recapitulate all the concepts learnt. Yes, sir. So, introduction hoga, compound interest, application of compound interest formula, difference between CI and SI and recapitulation hoga, okay? Put your money in the bank. It gives you an interest. The bank pays some extra money. That extra money is called interest. Interest depends on three factors, principal, rate, time period. Yes, sir. When you deposit your money in the bank, it gives you an interest. The bank pays some extra money. That extra money is called interest. Interest depends on three factors, principal, rate, time period. Being charged uniformly for each year is called simple interest. Simple interest can be calculated by the formula shown here. For simple interest, the principal is same for each year. What if the principal is different for each year? Sometimes, the interest is calculated on the amount of previous year. This interest is known as compound interest. Lead to the concept compound interest. Normally, the interest paid is never simple. The interest is calculated on the amount of the previous year. This is known as compound interest. इसमें क्या बोला? Interest is calculated on the amount of the previous year. This is known as compound interest. ठीक है? In case of compound interest, the interest increases every year. This is because of increase in the principal. Let us take an example and find the interest year by year. Find the compound interest and amount on rupees 10,000 for two years at 10% per annum, compounded annually. To find the compound interest, we will follow these steps. First, find the simple interest for the first year. Here, P1 is equal to rupees 10,000, R is equal to 10% and T is equal to 1 year. The formula for calculating simple interest for the first year is P1 into R into T divided by 100. On substituting the values in the formula, we get the simple interest for the first year as rupees 1,000. तो क्या हमने देखा इसमें यस फाइंड द सिंपल इंटरेस्ट ऑन द फर्स्ट ईयर और P1 is rupees 10,000, R is 10% and T equal to 1 year. Okay? जो हमारा प्रॉब्लम है उसमें कंपाउंड इंटरेस्ट फॉर टू ईयर फाइंड करना है तो स्टेप वन में हम सिंपल इंटरेस्ट फर्स्ट ईयर का एक साल का सिंपल इंटरेस्ट फाइंड करते हैं और वो 1,000 रुपीज मिला. यहाँ तक समझ में आ गया क्या तुमको? अच्छा, मैंने ये बोला कि प्रॉब्लम में हमको दो साल का दिया हुआ है. यस सर. और हमें कंपाउंड इंटरेस्ट फाइंड करना है तो सिंपल इंटरेस्ट के मेथड से अगर हम फाइंड करते हैं तो सिंपल इंटरेस्ट का मेथड से पहले एक साल का सिंपल इंटरेस्ट फाइंड करेंगे 10,000 रुपीस पे 10% के हिसाब से सिंपल इंटरेस्ट 1,000 रुपीस होगा. तो ये क्लियर है क्या मैं पूछा? यस सर. ठीक है, तो नेक्स्ट स्टेप टू अभी बता रहा हूँ. ये स्टेप टू अभी बताऊंगा. उसमें स्टेप वन में सिंपल इंटरेस्ट यूज किया है, स्टेप टू में क्या करते हैं थोड़ा ध्यान से सुनना. ठीक है? यस सर. सेकंड स्टेप, नाउ लेट्स फाइंड द सिंपल इंटरेस्ट फॉर द सेकंड ईयर.
Here, principal for second year is the sum of the principal and the simple interest for first year, which is equal to 11,000. R is 10% and T is 1 year. Now, let us calculate simple interest for the second year by using the following formula. On substituting the values in the formula and solving it further, we get the result as ₹1,100. Now, the amount at the end of the second year is equal to the sum of the principal and the simple interest for the second year, which is equal to ₹12,100. The compound interest on ₹10,000 at 10% for 2 years compounded annually is equal to the sum of interests at the end of each year. The sum is equal to ₹2,100. Now, we will deduce a formula for compound interest. Suppose a sum of rupees P is borrowed for n years at the rate of interest R percent compounded annually. The amount after 1 year will be P multiplied by 1 plus R upon 100. The amount after 2 years can be calculated as shown here. ये जो यहाँ तक है वो क्लियर है क्या 2 साल के लिए? यस सर इसमें अभी क्या करते हैं P into 1 plus R by 100 दो बार है 1 plus R by 100 दो बार है इसलिए उसको स्क्वायर लिख लेते हैं यस सर ठीक है वैसे 3 साल है तो क्यूब आ जाएगा 4 साल है तो पावर 4 आ जाएगा 5 इयर्स है तो पावर 5 आ जाएगा लेकिन मैक्सिमम 3 यहाँ पे यूज करने वाले हैं यस सर आगे चलें Yes, sir. Years and 3 years can be written as shown. And this process will continue for n years. Thus, the amount after n years can be calculated by the given formula. अभी जब n years आ जाएगा, n years का मतलब है, जब n years आ जाएगा, तो n years का मतलब हुआ कि 1 दिया तो 1 लेना 2 दिया तो 2 लेना n की जगह में 3 दिया तो 3 लेना और ऐसे हम आगे उसको करते जा सकते हैं ठीक है यस सर सर वो नीचे जो लिखा है यार a इज फाइनल अमाउंट p रिप्रेजेंट्स प्रिंसिपल r रिप्रेजेंट्स रेट एंड n रिप्रेजेंट्स नंबर ऑफ टाइम इंटरवल्स हां फिर से बोलो क्या है बोलो जी सर पिछले वाले स्लाइड में लिखा था नीचे वेयर ए इज द फाइनल अमाउंट फाइनल अमाउंट सभी इंटरेस्ट कैलकुलेट करने के बाद में जो ए मिलेगा वो फाइनल अमाउंट होगा ठीक है इंटरेस्ट के साथ होगा वो इंटरेस्ट के साथ होगा वो ठीक है यस सर दिस इज इक्वल टू अमाउंट माइनस प्रिंसिपल सो Compound interest can be found by the formula shown here. अभी compound interest मान लो find करना हो, तो amount minus principal करेंगे तो find हो जाएगा, ठीक है? और amount find करने के जरूरत के बिना हम सीधा compound interest find करना हो, तो यहाँ पे जो compound interest का formula orange box में दिया है, देखो वो use करना होगा। यस सर ठीक है वो शायद अच्छा यस सर ऑरेंज बॉक्स में यस सर फॉर्मूला दिया है वो सी आई इक्वल टू पी इनटू 1 प्लस आर बाय 100 द होल पावर एन माइनस 1 वो हम कर सकते हैं यस सर क्लियर यस सर इसमें कोई डाउट नहीं है ना नहीं सर नहीं सर The same problem so that you can compare the results obtained by two different methods. Find the compound interest and amount on ₹10,000 for 2 years at 10% per annum compounded annually. We have principal is ₹10,000, rate is 10% per annum, and time is 2 years. Let's calculate the amount by using the following formula. Is sum ko likh lo. Ek sum jo abhi example chal raha usko likh lo. Yes, sir. It's... Let us take the same problem so that you can compare the results obtained by two different methods.
find the compound interest and amount on rupees 10,000 for 2 years at 10% per annum compounded annually. We have, principal is rupees 10,000, rate is 10% per annum and time is 2 years. Let's calculate the amount by using the following formula. 2ting the values and solving it further, we get the amount as rupees 12,100. Now, calculate the compound interest as shown. Thus, the compound interest is rupees 2,100. In both the cases, we get the same result. Thus, this is a shorter way of finding compound interest. On substituting the values and solving it further, we get the amount as rupees 12,100. Now, calculate the compound interest as shown. Thus, the compound interest is rupees 2,100. In both the cases, we get the same result. Thus, this is a shorter way of finding compound interest. Yes, sir. देखो अभी जो है इसमें हमने क्या किया फॉर्मूला यूज किया है yes, और इसके पहले जो सिंपल इंटरेस्ट का मेथड यूज करके देखा तो उसमें हमने फार्मूला यूज नहीं किया था ठीक है yes, sir. Okay, इसमें इसको सॉल्व करने के लिए हमको दो तीन इसमें भी जो है अभी 10/100 है तो इसमें डेसिमल फॉर्म में कन्वर्ट करके यूज फाइंड किया है तो यहाँ पे जो कैलकुलेशन का पार्ट है वो हम अपनी मर्जी से कर सकते हैं ठीक yes, है sir. अभी देखो मैं इसी सम को तुमको वापस करके बताता हूँ देखो yes, तो P इक्वल टू दिया हुआ था हमें कितना था रुपीस 10,000 है प्रिंसिपल 10,000 और नंबर ऑफ इयर्स जो है वो 2 इयर्स है नंबर ऑफ इयर्स जो है वो 2 इयर्स है और आर जो है वो क्या है 10% है ठीक है हमको फाइंड करना है सी आई देखो सी आई फाइंड करना है तो सबसे पहले हम जो है अमाउंट फाइंड करेंगे ए इक्वल टू पी इंटू 1 प्लस आर बाई 100 द होल पावर एन ऐसे फाइंड करें ना हो यहाँ पे क्या बोला पी पी क्या है 10,000 रुपीज 10,000 ठीक है 10,000 इनटू 1 प्लस 10/100 100 द होल स्क्वायर एन इक्वल टू 2 है तो हमने यहाँ पे yes, किया है यहाँ पे रुपीज आगे लिख सकते हैं या लास्ट स्टेप में भी लिख सकते हैं Yes, उसका कोई प्रॉब्लम नहीं हो देख लेना तुमको कैसे ठीक लगे वैसे 10,000 रुपीस इनटू 110 by 100 ये कैसे आया ये यहाँ पे कुछ बच्चों को डाउट आता है दो डाउट नहीं रहना चाहिए ठीक है तुमको yes, डाउट है तो तुम अभी पूछ के क्लियर कर सकते हो स्क्वायर है इसके ये 2 बार आएगा yes, अभी 1 plus 10 by 100 जो है वो 110 by 100 होगा इसमें कोई डाउट नहीं है ना ना सर राइट अभी यहाँ पे तुम देखो नीचे डिनोमिनेटर में 100 into 100 होगा 100 into 100 होगा 10,000 rupees तो उसको yes, हम कैंसिल कर लेते हैं है ना यस सर ऊपर जो नीचे एक 100 है उसको 100 को और 100 into 100 10,000 और ये ऊपर जो 10,000 है वो कैंसिल हो गया तो हमारे yes, पास yes, रुपीस 110 into 110 ठीक है रुपीस यस सर 110 कभी मल्टीप्लाई करते समय ध्यान रखना कभी भी शॉर्टकट अपने माइंड में ही होता उसको यूज करना 110 into 110 में 11 into 11 है तो 11 into 11 121 होगा और 2 जीरो है तो 2 जीरो आप लोग लगा सकते तो ये सब प्रैक्टिस करने से तुमको आ जाएगा तो इसका आंसर हमें मिला रुपीस 12,100 जो अमाउंट मिला है क्या मिला है अमाउंट अभी हमको फाइंड करना है कंपाउंड इंटरेस्ट तो कंपाउंड इंटरेस्ट फाइंड करने के लिए अमाउंट माइनस प्रिंसिपल होता है यानी 12,100 माइनस 10,000 किया तो इसमें मुझे आंसर मिल जाएगा यस ओके माइनस 10,000 किया तो 2,100 मिलेगा ओके So this is equal to 2,100. So compound interest is 2,100. So यहाँ तो ये formula use किया है.
तो सिंपल इंटरेस्ट से कैसे फाइंड करते हैं ये भी अपने को पता चल गया, और कंपाउंड सर, इंटरेस्ट को फार्मूला यूज करके कैसे फाइंड करते हैं वो भी पता चल गया। अमाउंट का फार्मूला, मान लो मुझे यस कंपाउंड सर, इंटरेस्ट का फार्मूला डायरेक्ट यूज करना हो तो कैसे करना, पी इंटू 1 + R/100 द होल पावर एन माइनस वन, ये है कंपाउंड इंटरेस्ट का फॉर्मूला। तो इसको भी हम यस यूज सर, करके कर सकते हैं, लेकिन इसमें मिस्टेक होने का चांसेस होता है, इसलिए इसको यूज करना मना बोलते हैं। तो 1 + R/100 की जगह में आएगा 10/100, एन की जगह में 2 आएगा और माइनस वन ऐसे अंदर लिखेंगे। इसमें क्या होता है, पी जो है हम ए माइनस पी लिख के पी कॉमन लेके फार्मूला लेके आए थे ये वाला, ठीक है। तो यस इसको यस जो है ध्यान से देखना, ये 110 जो है यहाँ पे भी यूज हो रहा है, 10,000 ऐसे दो बार लेंगे तो 10,000 आएगा। हंड्रेड एंड यस टेन सर, ऐसा एक बार हो गया, फिर 110/100 माइनस स्क्वायर होने की वजह से दो बार लिखा। अभी ये 10,000 बार है पहले से ही है हमारे पास, इंटू 1 2 1 0 0 by 10,000। ध्यान से सुनना, यहाँ पे सीधा कंपाउंड इंटरेस्ट फाइंड होने वाला है माइनस वन। यस सर, ये छोटा सा मैं ऐसा 2 ईयर का दिया है तो, और रेट ऑफ इंटरेस्ट ऐसा स्मॉल अमाउंट 10% है, तो इसके लिए ये मेथड सही रहेगा हमको। लेकिन अगर ये अगर थोड़े ज्यादा होते हैं, बड़े नंबर्स होते हैं, तो ये यूज यस नहीं सर, होगा, बहुत यस सर, कैलकुलेशन में बड़े बड़े नंबर आएंगे। इसलिए यस सर, अभी ये मैंने स्टेप जो किया है वो तुझे समझ में आ रहा है क्या? देखो यस सर, पहले 110 × 110 1 2100 by 10,000 मैंने लिख लिया, माइनस वन लिखा, और ये माइनस वन है इसलिए इसको इस फॉर्म से, ये फॉर्म 1 2100 - 10,000 और होल डिवाइडेड बाई 10,000 लिखा। ये समझ में आया क्या तुमको? यस सर, आ गया, वेरी गुड। अभी जो है मैं इस होल डिवाइडेड बाई 10,000 है ना, इस बाई 10,000 को, और ये बाहर जो 10,000 है इसको मैं कैंसिल कर सकता हूँ, कर सकता हूँ ना, यस सर, कर सकता हूँ। अभी जो है 1 2100 - 10,000 आएगा मुझे, तो आंसर होगा 2100। इसमें क्या हुआ, सीधा अपने को इंटरेस्ट मिल गया, लेकिन कैलकुलेशन को यस जब सर, देखा ना तो बहुत बड़ा लग रहा है, और स्टेप्स भी ज्यादा यस आ सर, रहे हैं, यस लिखने सर, का काम बहुत ज्यादा है। इसलिए हम यस जो सर, यस सर, प्रीवियस मेथड कर रहे थे ना, यस प्रीवियस सर, मेथड जो हमने यूज किया है उसमें हम देखते हैं, पूरा ही कर देता हूँ ताकि छोटा, ताकि तुम दोनों को एक ही शीट में देख सको। अभी देखो यहाँ पे जो है तुम इजीली यहाँ पे इसको देख सकती हो कि कितने कम स्टेप्स में ये हो गया है ना, यस और सर, ये कितना ज्यादा हमको लिखने का काम इधर करना पड़ा। तो आंसर दोनों का सेम आया, इसलिए हम कंपाउंड इंटरेस्ट का फॉर्मूला डायरेक्ट यूज मत करो, अमाउंट का फॉर्मूला यूज करके बाद में माइनस करो अमाउंट से प्रिंसिपल को, तो कंपाउंड इंटरेस्ट मिल जाएगा, ठीक है। यस सर, यस तो सर, ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया, इसमें कोई डाउट नहीं है ना? नहीं सर, चलो अभी और आगे कोई एग्जांपल है क्या, उसको हम देखते हैं, उसको चेक करते हैं, ठीक है। यस सर, सम फॉर्मूला दैट विल बी हेल्पफुल इन कैलकुलेटिंग द कंपाउंड इंटरेस्ट इजिली फॉर द डिफरेंट पीरियड्स, फॉर द प्रिंसिपल पी, द रेट ऑफ इंटरेस्ट आर पर एनम, द नंबर ऑफ इयर्स एन, एंड अमाउंट ए, इफ द इंटरेस्ट कंपाउंड एनुअली अमाउंट इज गिवन बाय द फॉलोइंग फॉर्मूला, इफ द इंटरेस्ट कंपाउंड हाफ ईयरली अमाउंट इज गिवन बाय द फॉलोइंग फॉर्मूला। दोनों नोट करो, तुम ये दोनों फॉर्मूला नोट करो, अलग अलग है दोनों। हाँ, ईयरली के लिए ये फॉर्मूला यूज करना है, हाफेली के लिए नीचे जो अलग से फॉर्मूला दिया हुआ है वो यूज करना है। यस सर, यस सर, हाफेली के लिए जो फॉर्मूला उसको नोट कर लो, यस सर, 200, यस, होल पावर 2n है वो भी ध्यान रखना है। यस सर, यस सर, 200, यस सर, एंड हाफ, यस सर, यस, यस सर, नॉट प्रॉब्लम।
नेक्स्ट बता दो। यस सर। If the interest compound quarterly amount is given by the following formula. If the rate of interest is different for every year, say R1, R2, R3 for the first, second and third year respectively and so on, then the amount can be found by the formula shown here. दोनों को नोट करो, क्वार्टरली के लिए जो यूज करना है उसको, और अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट चेंज होता रहे, जैसे फर्स्ट ईयर के लिए 10% है, सेकंड ईयर के लिए 15% आएगा या 12% आएगा, थर्ड ईयर के लिए और कोई रेट ऑफ इंटरेस्ट दे देता हूँ, तो हर एक के लिए ये चेंज होगा, तो उसके लिए जो फार्मूला हमने बताया उसको नोट कर लो। नोट हो जाए तो बोलना, आगे करेंगे। एक सेकंड सर। Compounded annually, but time is in fraction say A and B upon C years, we can calculate the amount by the formula given below. Now, let's work out some examples. अभी फ्रैक्शनल फॉर्म में हो, सुन लो, फ्रैक्शनल फॉर्म में हो तो कैसे करना? For the principal, the rate of interest per annum, the number of years n and the compound A, amount is A. If the interest is compounded annually but the time is in fraction, say A, B by C years, then we have A amount equal to P into 1 plus R by 100 the whole power N into 1 plus B by C. पहले A के लिए हमने whole power A लिख लिया 1 plus R by 100 और B by C के लिए हमको अलग से find करके उसके answer को उसके साथ multiply करेंगे तो amount मिलेगा आपके। ठीक है, ये एक फॉर्मूला और है, इसको नोट कर लो। ठीक है। यस सर। रमेश बॉट 20,000 रुपीस फॉर 2 इयर्स एट 5% पर एनम। इफ ही रिपेस रुपीस 5,000 एट द एंड ऑफ फर्स्ट ईयर एंड रुपीस 8,500 एट द एंड ऑफ सेकेंड ईयर, फाइंड द अमाउंट ऑफ लोन आउटस्टैंडिंग एट द एंड ऑफ सेकेंड ईयर। Yes, it's a question. Ramesh for 20,000 rupees, 20,000 for 2 years. Ramesh borrowed 20,000 2 years, 5% per annum. If he repays rupees 5,000 at the end of first year and 8,500 at the end of second year, find the amount of loan outstanding at the end of second year. तो पहले क्या करना है, सिंपल इंटरेस्ट फर्स्ट एट द एंड ऑफ फर्स्ट ईयर बोला ना, ही रीपेस रुपीस 5,000 एट द एंड ऑफ फर्स्ट ईयर, है ना? यस सर। हम क्या करते हैं, पहले फर्स्ट ईयर के एंड में उसका क्या हिसाब होने वाला है फाइंड कर लेते हैं अपने हिसाब से। तो पी इक्वल टू रुपीस 20,000 लिख लेते हैं, एन इक्वल टू 2 इयर्स दिया हुआ है, स्टेप वन अभी हम कर रहे हैं। स्टेप वन yes, में हम जो है सिंपल इंटरेस्ट ही यूज करेंगे। ठीक है, सिंपल इंटरेस्ट। यस सर। तो एन इक्वल टू 1 ईयर ही लेंगे। ठीक है, यस सर। यस सर। और R equal to 5% लेंगे, step one। Yes sir। तो simple interest होगा एक साल का PNR by 100 या PRT by 100, जो भी formula हम use कर सकते हैं। तो 20,000 into 1 into 5 by 100 आएगा, तो 20 cancel होगा, 200 into 5, 5 to 10 और 20, तो 1,000 रुपीस होगा। ठीक है, यस सर। समझ में आ गया? यस सर। यस सर।
1000 रुपीज होगा इसके लिए सिंपल इंटरेस्ट। तो टोटल अमाउंट हो यस गया सर। पी प्लस एस आई आफ्टर 1 ईयर, एट द एंड ऑफ 1 ईयर, ठीक है, यस सर। 20,000 प्लस 1,000 इक्वल टू यस सर। 21,000, ठीक है। यस सर यस। नाउ अमाउंट रीपेड, कितना पे किया एट द एंड ऑफ 21 माइनस 5,000, करेक्ट। यस सर ओके, यस सर। क्या आएगा? राइट, यस सर। अभी एट द बिगिनिंग ऑफ सेकेंड ईयर प्रिंसिपल इज 16,000, करेक्ट। यस सर। फिर से नंबर ऑफ ईयर वन लेंगे और 5% लेंगे, यस सर। इसका इंटरेस्ट क्या होगा? 16,000 इंटू 1 इंटू 5 फाइव, तो 160 इंटू 5 कितना आएगा? 800 रुपीज, ठीक है। यस। तो अमाउंट क्या होगा? 16,000 प्लस 800, 16,800 होगा, ठीक है। यस सर। अमाउंट रीपेड क्या होगा? कितना पे किया उसको? 2nd year सेकेंड ईयर 16,000 is 16,800 800 minus माइनस 8,500, करेक्ट। यस यस सर। तो क्या होगा? एक अमाउंट एट द सेकेंड एंड ऑफ सेकेंड ईयर इज इसमें कोई डाउट हो तो मुझसे पूछना। सुनिए नहीं सर। हाँ नहीं, अब एक सेकंड चेक कर लेते पर। अच्छा ठीक है। यहाँ पे 8,500 है। यस सर।